आप कहाँ से? थोड़ा जोर से, कहाँ से? जिला संभल। संभल से। तो आपको कब से वीडियो देख रहे हैं हमारी? 6 महीने से देख रहे हैं। तो 6 महीने से क्या ऐसा लग रहा है कि फेक वीडियो है या क्या है? इतना लंबा टाइम तो देख। मैंने 5 महीने वीडियो आपकी कंटिन्यू देखी और देखने के बाद थोड़ा मन सेटिस्फाई हुआ, तब मैं यहाँ आपके पास 1 महीना समथिंग हो गया। अच्छा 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 अच्छा। 4 शेड्यूल मुझे मिल चुकी है। हाँ, हाँ। और मुझे इतना सुकून है, मैंने 5 साल से दिखा रहा हूँ जगह जगह, कहीं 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 मुरादाबाद, कहीं बहुत कई सारे डॉक्टरों को दिखा चुका है, लेकिन जो सुकून, जो रिजल्ट यहाँ मिला वो कहीं नहीं। अच्छा, जगह जगह आपने दिखाया था जी, मगर कहीं कोई आपको आराम नहीं लगा? मुझे बिल्कुल कहीं आराम नहीं, कहीं कोई आराम नहीं लगा? बस ठीक है। हैंड 1-2 दिन के लिए रिलीफ मिल जाता था, बाकी फिर कहानी होगी नहीं। अच्छा, कहीं किसी ने ऑपरेशन तो नहीं बोला था? अपनी ऑपरेशन तो नहीं बोला था, लेकिन ये कहा था कि तमाम जिंदगी इसी चीज़ से करते रहना, थेरेपी वगैरह। अच्छा, थेरेपी भी है, पूरी जिंदगी करोगे तो काम कौन करेगा? था वही तो बेड रेस्ट करा दिया होगा? जी, बेड रेस्ट बताया था, करा मैंने 1.5 महीना, हाँ। लेकिन उससे रिजल्ट कुछ नहीं। अब एक काम करना, आप सारे काम करना, जरूरत कोई भी परेशानी है तो ऊपर वाले की दुआ से आपने, ठीक है, परेशान होने की जरूरत नहीं है। आप बस खुश रहें और सब काम अपने करते हैं, ठीक है? कोई हमारी तरफ से कोई रुकावट नहीं है, ठीक है?